हेलो एवरीवन, वेलकम टू इलेक्ट्रिक मैन चैनल। आज हम देखेंगे कि रेफ्रिजरेटर वर्लपूल का कितना पावर कंज्यूम करता है। ये 3 स्टार रेफ्रिजरेटर है जो कि 20 स्टार के हिसाब से 203 यूनिट पर ईयर कंज्यूम करेगा। डायरेक्ट कूल 190 लीटर कैपेसिटी। मैंने मीटर कनेक्ट कर दिया और फिलहाल फ्रिज बंद है, अभी 0 वाट कंज्यूम कर रहा है। रेफ्रिजरेटर स्टार्ट हो चुका है तो आप देख सकते हैं 77.70 वाट कंज्यूम कर रहा है और डाउन भी हो रहा है। इस पर मुझे लगता था फ्रिज बहुत ज़्यादा पावर कंज्यूम करता होगा, और ये 100 वाट के बल्ब से भी कम कंज्यूम करता है।